समय का महत्व। एक चिड़िया और एक चींटी में बहुत मित्रता थी। चिड़िया बहुत आलसी थी, लेकिन चींटी अपना सब काम समय से करती और दिन रात मेहनत करती थी। बरसात का मौसम आने वाला था। चींटी ने दिन रात मेहनत करके ढेर सारा भोजन एकत्र कर लिया। चींटी ने चिड़िया से कहा, बहन, बरसात का मौसम आने वाला है, तुम अपने और बच्चों के लिए भोजन एकत्र कर लो, नहीं तो तुम्हें परेशानी होगी। चिड़िया ने इस बात पर कोई ध्यान नहीं दिया। बरसात आते ही दिन रात पानी बरसने लगा। चिड़िया अपने घोंसले से बाहर न निकल सकी। उसके बच्चे भूख से रोने लगे। यह देखकर चींटी को दया आ गई। उसने चिड़िया को कहा, मेरे बिल में से कुछ खाना तुम ले जा सकती हो। चींटी ने चिड़िया को समझाया, बहन, अगर तुमने मेरी बात मान ली होती तो आज तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को भूखा नहीं रहना पड़ता। चिड़िया ने समय का महत्व समझते हुए चींटी से कहा, बहन, मैं आज से आलस नहीं करूंगी और समय का सदैव ध्यान रखूंगी।